होली जो भारत का सबसे लोकप्रिय और जीवंत त्योहार होता है, जो केवल एक रंग का ही नहीं बल्कि भाईचारे और आपसी प्रेम और सौहार्द का प्रतीक भी होता है। इसी कड़ी में लेकर आज हमारे बीच कुछ कवि और कवित्रियां मौजूद हैं। उनसे पहले मैं आपको रूबरू कराता हूं। सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि हमारे बीच अभी मौजूद है पूर्णिमा तिवारी जी, जो कि श्रृंगार की कवित्री हैं, और धनेश्वरी सोनी जी हैं, हास्य और व्यंग की हैं, रश्मि अग्रवाल जी हैं, शैलेंद्र गुप्ता जी हैं, आरती रॉय जी हैं और राजेंद्र मौर्य जी हैं। आप सभी का बहुत बहुत इस कार्यक्रम में स्वागत है। और हमारी जो खास प्रोग्राम है, खास चर्चा करके नाम से हम लोग जो कार्यक्रम का आयोजन करते हैं, उसमें ये सभी आज मौजूद हुए हैं। और इन सभी ने आज जो अभी बैठे हुए जो महिलाएं हैं, जो बताया जाता है नारी शक्ति सबसे बड़ी शक्ति होती है, कुछ पुरुष भी हैं जो अभी आने वाले हैं, अभी आए नहीं है, तो नारी शक्ति से थोड़ा बात कर लेते हैं। जी सबसे पहले पूर्णिमा जी, मैं आपसे पूछूंगा, आप श्रृंगार की कवि है, तो श्रृंगार को लेकर क्या कुछ विशेष आपको मन में आ गया कि आप श्रृंगार की कवि बन गई? ऐसा नहीं है, मन में बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, मन में एक भाव आता है श्रृंगार का। उसमें भी मेरे को श्रृंगार में विरह श्रृंगार ज्यादा पसंद है। अच्छा, क्या है, व्यक्ति जो अंदर जो दर्द होता है ना दिल में, मतलब शब्दों पे उकेरते हैं। अच्छा, वो पीड़ा से शुरू हुआ था आपकी जो शुरुआत है, क्या एहसास है वही पन्ने पे अच्छा उकेरते हैं। जो पीड़ा आपके मन में आया उसके वजह से जो विरह की जो, ठीक। और अब आपसे पूछना चाहूंगा, क्या कुछ वजह थी कि आप हास्य और व्यंग की कवित्री बन गई हैं? मैं छंदों में वैसे छंदबद्ध रचनाएं करती हूँ, और छंदबद्ध रचनाएं आप जब करते हो तो हर तरह की आप रचनाएं कर सकते हो या करने की इच्छा रहती है। तो हास्य में भी लिख लेते हैं हम, और श्रृंगार में भी लिख लेते हैं, और जैसे सवैया हो गया वगैरह, जितने छंद में हर प्रकार के हैं उसमें, और इच्छा ही होती है कि आपकी जो रचनाएं आप देख रहे हो दिन दुनिया में, तो उसको आप समाहित करके आगे बढ़ जाते हैं। बहुत बढ़िया। आरती जी, आप बताएंगी, चश्मे में काफ़ी बढ़िया लग रही हैं आप थोड़ा सा एक सुना देती, आप श्रृंगार की आप कवित्री हैं, थोड़ा बताएंगी। मैं श्रृंगार और हास्य व्यंग तीनों में लिखती हूँ। अच्छा, तीनों में आप लिखती हैं? हाँ, तीनों में मैं। तो एक व्यंग का थोड़ा सा छोटा सा बाकी कवित्रियों के लिए। व्यंग ज्यादा किया है नेताओं पे। अच्छा, हाँ, नेता के ऊपर ज्यादा व्यंग किया है। तो एक वानगी सुनिए कि बहुत सीधे है नेता, तो गाय सी सिधाई पल भर में खो गए, गाय सी सिधाई पल भर में खो गए, कुर्सी मिली तो साढ़ हो गए। अरे बाप रे, ये तो बड़ा खतरनाक हो गया। रश्मि जी, जवाब में कुछ और आप बताएंगे क्या? आप कुछ बता दीजिए, आप भी श्रृंगार की है तो आपको भी क्या क्या कुछ शौक है? वैसे तो शिक्षिका हूँ, और मैं विज्ञान की शिक्षिका हूँ, तो विज्ञान की अवधारणाओं को बच्चों को पढ़ाने के लिए कविता कहानी मुक्तक के रूप में पढ़ाती थी। धीरे धीरे कभी शौक बन गया, फिर मन के भावों को शब्दों का जामा पहना के कविता का जन्म हो गया। फिर मैं मुक्ति में ही लिखती थी, अधिकतर गद्य के जो भाव रहते थे उनको, फिर छंदशाला से जुड़ी, विलासा छंद महालय से जुड़ी छंदबद्ध रचनाओं को लिखने का इसलिए मेरा प्रयास शुरू हुआ, और थोड़ा बहुत लिख पा रही हूँ और गा पा रही हूँ, बस इतना ही। अब आखिरी में आपसे बोलना चाहूंगा कि कुछ आप भी अपने मंत्रों का उच्चारण कर देते अपने मुख से। महताब हूँ तो महताब सी लगूं, मैं अपनी तारीफ खुद कर रही हूँ जी। महताब हूँ तो महताब सी लगूं, मैं पूर्णिमा की चांद सी लगूं, और सुर्ख है रुखसार मेरे, कभी तो मैं आफताब सी लगूं, कभी तो मैं आफताब सी। क्या बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और भी कुछ लोग अभी जुड़ने वाले हमारे बीच, और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फिर से एक बार। आज ग्रैंड न्यूज़ के माध्यम से मैं बिलासपुर की समस्त जनता को होली की हार्दिक बधाई देना चाहता हूं। यह होली उत्सव का त्यौहार है, उमंग का त्यौहार है, और वैसे भी हिंदुस्तान सदा उत्साह और उमंग में ही जीता है। यह भी कहा जाता है कि भारत की संस्कृति पर अगर धर्मों का मेल ना होता, भारत की संस्कृति पर अगर धर्मों का मेल ना होता, तो भार भरा जीवन भी यह जीना कोई हंसी खेल ना होता। इसलिए हमारा यह जीवन उमंगों से भरा हुआ होता है, और होली का त्यौहार सबसे अजीब है। मैं और आपसे बातें करूंगा, पहले आपको मैं हमारे इस न्यूज़ चैनल के हेड ने आप सभी कवित्रियों का परिचय करा दिया है। मैं एक बार संक्षिप्त और आपसे उनको रूबरू करा दूं। मेरे बाएं तरफ बैठी हुई हैं श्रीमती आरती राय जी, आप मनेंद्रगढ़ से हैं, हिंदी
कि बहुत अच्छी सशक्त हस्ताक्षर हैं। श्रृंगार में ये अपनी सानी नहीं रखती। मेरे दाहिनी तरफ जो जितना सुंदर दिख रही है उतना ही सुंदर पढ़ती भी है पूर्णिमा तिवारी जी। उसके बगल में बैठी हुई है श्रीमती धनेश्वरी सोनी, गुल के नाम से आप जानी जाती हैं। लिखती हैं गीत, श्रृंगार, हंसी ठिठोली में इनका कोई जवाब नहीं है। बहुत अच्छा पढ़ती हैं और बिलासपुर में भी इनकी कई किताबें भी प्रकाशित हो चुकी हैं, मैं आपको बतला दूं। और अंत में बैठी हुई है हमारी छोटी बहन श्रीमती रश्मि अग्रवाल। आप पेशे से शिक्षक हैं। कृष्ण पे बहुत सारे दोहे आपके पास हैं। जब आपसे रूबरू होंगी, जब आपको सुनाएंगी तो लगेगा कि आप निश्चित रूप से होली के जीवन को जी रहे हैं। हमारे बीच में एक और कवि हैं जो है आदरणीय श्री शैलेंद्र गुप्ता जी। हास्य व्यंग्य के रचनाकार हैं। अभी आए हुए नहीं है, रास्ते पर हैं, पहुंच जाएंगे थोड़ी देर में, तो फिर मैं उनसे आपको मिलवाऊंगा। और यह होली का त्यौहार मैं बतला रहा था, बड़ा अजीब त्यौहार है। इस होली के त्यौहार में हम मांग कर नहीं खाते, छीन कर खाते हैं, लूट पाट करके खाते हैं। अधिकार पूर्वक लेने का यह त्यौहार है होली का। और इसमें 4 पंक्ति के साथ मैं श्रीमती पूर्णिमा तिवारी जी को आमंत्रित करूंगा कि इसलिए होली छीन कर खाने का त्यौहार है कि हम होली में, दिवाली में तो हम लोगों को मिल बांट करके खाते हैं, जाके घर घर प्रसाद पहुंचाते हैं, लेकिन हम लोग होली में ऐसा नहीं करते हैं। मिल बांट कर अब क्या खाना, छीन झपट का यह त्यौहार पुराना। मिल बांट कर अब क्या खाना, छीन झपट का यह त्यौहार पुराना। अरे लूटो लूटो जी भर लूटो, गया रंगीला हुस्न यार की झोली में, हा यारो होली में, हा यारो होली में। ये होली की मस्ती होती है। हम छीन कर खाते हैं, लूट कर खाते हैं, अधिकार पूर्वक खाते हैं। और इसी अधिकार पूर्वक खाने की बात में हम अपना प्रेम मोहब्बत बढ़ाते रहते हैं। मैं बहुत विनम्रता के साथ श्रीमती पूर्णिमा तिवारी जी को आमंत्रित करता हूँ, आपसे रूबरू हूँ। धन्यवाद आदरणीय मौर्य सर। मैं ग्रैंड न्यूज का भी बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ जिन्होंने हमें यहाँ पर काव्य पाठ के लिए बुलाया। मैं पूर्णिमा की चांद सी, मैं पूर्णिमा की चांद सी, मैं गुलाबी गुलाब सी, मैं पूर्णिमा की चांद सी, मैं गुलाबी गुलाब सी, मैं ही दहकता पलाश हूँ, मैं ही दहकता पलाश हूँ, क्या बात है। मैं बसंत की बयार सी, मैं बसंत की बयार सी। बरसाने की होली हूँ, बरसाने की होली हूँ, मैं वृंदावन की होली हूँ। बरसाने की होली हूँ, मैं वृंदावन की होली हूँ। मैं ही रंग टेसू की अयोध्या की होली हूँ। चले आओ मेरे मोहन, तुम खेलने होली। श्याम है मेरे, मैं श्याम की होली हूँ। बहुत बढ़िया। 4 पंक्ति और सुनेंगे। स्वागत स्वागत। मैं महावर, मैं महावर लगाई हूँ जब पाँव में, मैं महावर, मैं महावर लगाई हूँ जब पाँव में। लाल टेसू खिला है मेरे गाँव में, मैं महावर। महुआ की मादक सुगंध को लिए, महुआ की मादक सुगंध को लिए, होली आई है पावन मेरे गाँव में। बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। मैं महावर लगाई हूँ जब पाँव में, लाल टेसू खिला है मेरे गाँव में, मैं महावर। जी भर खेलेंगे होली, चढ़ेगा खुमार, जी भर खेलेंगे होली, चढ़ेगा खुमार। अब के आना सजन तुम मेरे गाँव में। क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मैं महावर
लगाई हूँ जब पाँव में। एक कविता सुनिएगा। स्वागत, सुनाइए। भाग्य हमारे जागे सखी रे, भाग्य हमारे जागे सखी रे, आज स्वयं घर आए कान्हा। रंग अबीर लिए मुस्काते, भीग गया मन का हर कोना। फागुन की मधुरी में बयार, फागुन की मधुरी में बयार, केसर चंदन गुलाल उड़ाया। हंसती गाती दौड़ी राधा, हंसती गाती दौड़ी राधा, रंग भरा हर ओर समाया। भीगी चुनर भीगे नयन भी, भीगे चुनर भीगे नयन भी, लाज से ओढ़ी घूंघट गोरी, पिचकारी से प्रीत बरसती, पिचकारी से प्रीत बरसती। क्या बात है। भीग गई चितवन की वाह, टोली, ढोल मृदंग बजे अंगना में, ढोल मृदंग बजे अंगना में, गूंजी हंसिया लौकिक होली। आज मिलन की मधुछणिका है, आज मिलन की मधुछणिका है, रंग रचे हर सांस अनोखी। पावन त्योहार आई होली, पावन त्योहार आई होली, मैं सुध बुध खोकर कान्हा की होली। क्या बात, बहुत बढ़िया। खोकर कान्हा की वाह, होली, वाह, मैं सुध बुध खोकर कान्हा की होली। धन्यवाद। बहुत क्या बात। ये थी बहुत पूर्णिमा तिवारी जी आपके सामने होली और होली में महावर रंग के महत्व को बता रही थी कि किस तरह से आप, और निमंत्रण दे रही थी कि आओ मेरे गांव में मेरे साथ होली खेलो। ये होली की ही मस्ती है जिसमें एक बाला अपने कान्हा को आमंत्रण देती है कि आओ प्रिय मेरे साथ होली खेलो। और होली का त्यौहार बिना और राधे के पूर्ण ही नहीं हो सकता। कृष्ण और राधा होली का पर्याय है, प्रेम का पर्याय है। और कृष्ण ने, राधा ने दुनिया को बतला दिया कि वास्तविक प्रेम होता क्या है। प्रेम दिलों का है, शरीर के संबंध का प्रेम प्रेम नहीं कहलाता। दिलों का मिलन प्रेम से जुड़ता है। और इसी में एक बार राधा ने कृष्ण से प्रश्न किया कि कान्हा, गुस्सा और प्यार में क्या होता है। कान्हा ने जवाब दिया, राधे, गुस्सा और प्यार दोनों में व्यक्ति अपना ही नुकसान करता है। फिर राधा ने कृष्ण से प्रश्न किया, कान्हा, प्यार और दोस्त क्या होता है। कान्हा ने कहा, प्यार सोना है जो टूट जाए तो फिर से बनाया जा सकता है। दोस्त हीरा है जो टूट जाए तो टूटकर बिखर जाता है, और बिखरे हुए हीरे को फिर एक नहीं किया जा सकता। इसलिए प्रेम का महत्व ज्यादा है। राधा ने फिर पूछा कि कान्हा, मैं कहाँ कहाँ हूं। कृष्ण ने कहा, राधे, तुम मेरे रोम रोम में हो, अंग अंग में हो, रग रग में हो। राधा का अगला प्रश्न कि कान्हा, तो फिर मैं कहाँ नहीं हूं। और कान्हा का जवाब कि राधे, तुम मेरी किस्मत में नहीं हो। वाह वाह। ये प्रेम की बात होती है। लेकिन आज राधा कृष्ण से अड़ गई थी अपने सारे सवालों का जवाब लेने के लिए, और उसने अगला प्रश्न पूछा कि कान्हा, प्यार का मतलब क्या होता है। कान्हा, प्यार का मतलब क्या होता है। और कान्हा का सीधा सा जवाब कि राधे, जहां मतलब होता है वहां प्यार होता ही कहाँ है। क्या बात। राधे, जहां मतलब होता है वहां प्यार होता ही कहाँ है। राधा ने अगला प्रश्न किया कि कान्हा, तुमने प्रेम मुझसे किया और शादी रुक्मणी से, ऐसा क्यों। कृष्ण का जवाब सुनिए। उन्होंने कहा कि राधे, शादी के लिए दो जिस्म चाहिए, दो शरीर चाहिए, दो जान चाहिए। राधा और कृष्ण में बोलो अलग कौन है। हम दोनों तो पहले से एक हैं, हमें विवाह की क्या जरूरत। इसलिए विवाह से ज्यादा महत्व प्रेम का होता है। और इसी महत्व को आज की पीढ़ी समझ करके लिव इन रिलेशनशिप में रहना चालू कर दी है, कृष्ण की इन बातों को सुन करके। तो ये प्रेम का महत्व है। मैं राधा कृष्ण के बहुत सारे दोहों को लेकर के आपके बीच प्रस्तुत होने के लिए आई है श्रीमती रश्मि अग्रवाल जी। मैं उनसे निवेदन करूंगा कि अपनी रचना
दोहे जो भी सुनाना चाहे। स्वागत है रश्मि जी। नमस्कार, मैं श्रीमती रश्मि अग्रवाल ग्रैंड को बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद आभार व्यक्त करती हूँ इस अवसर के लिए। प्रेम गुलाल उड़े अंबर में, रंग रंगीली अपनी झोली, कहती किरण सबसे यही, सद्भाव भरी हो यह होली, सद्भाव भरी हो यह होली। अब कुछ दोहे आप सबके सामने। स्वागत सुनाइए। मुरली रंग दे गोकुला, छेड़े मधुर तरंग, श्याम रंग राधा रंगी, भीजा ब्रज रस रंग, राधा चरा रंग भरे, कान्हा चितवन चोर, ब्रज आंगन फागुन हंसे, बंधे प्रेम बरसाने की गली में, होली का हुड़दंग, लट उठाए राधिका, ढालती श्याम अंग, ढालती श्याम अंग, चुनरी भीगी रंग से, चितवन चली कमान, राधा पर सब हार गए, नटवर नागर श्याम। वाह वाह, बहुत बढ़िया, राधा बहुत सुंदर। पर सब हार गए, नटवर नागर श्याम। होली का संग जल उठे, मन का सारा क्लेश, प्रेम सुगंधित गोधरा, मीठे हृदय का द्वेष। बहुत बढ़िया। मीठे हृदय का द्वेष, रंग न केवल देह पर, भीगे अंतस कोर, स्नेह सुधा बरसे सदा, घर आंगन हर छोर। कैसे खेलूं फाग में, श्याम बसे मथुराय, पिछली फागन याद में, भीगे नयन निकाय। बहुत बढ़िया, नयन निकाय। बहुत बढ़िया। विरह जले उर भीतर, दहके तन के अंग, गिरधर बिन राधा कहे, जीवन है बेरंग। वाह वाह, जीवन है बेरंग। अब की फागुन आस है, आए श्याम सुजान, सोना ब्रज आंगन खिले, छिड़े प्रेम की तान, छिड़े प्रेम की तान। बहुत बहुत बधाई। ये थी रश्मि अग्रवाल जी, आपके बीच थी। और हमारे जो एक कवि रास्ते पर रुक गए थे वो आ गए हैं। मैं उन्हें आमंत्रित करता हूँ, श्री शैलेंद्र गुप्ता जी को कि आए। शैलेंद्र गुप्ता जी बिलासपुर के जाने माने छत्तीसगढ़ी और हिंदी के साहित्यकार हैं, रचनाकार हैं। मैं उन्हें सादर आमंत्रित करता हूँ। धन्यवाद मोर जी, आप सभी को होली की बहुत बहुत बधाई। एक धनाक्षरी से शुरू करता हूँ बात अपनी। रंग घोल कर भर हाथ पिचकारी धर, क्या रंग घोल कर भर हाथ पिचकारी धर, अंग अंग रंग रंग होली को मनाइए। वाह वाह वाह। रंग घोल कर भर हाथ पिचकारी धर, अंग अंग रंग रंग होली को मनाइए। तो खेलो फागुनी के संग फागुन का हो उमंग, कि खेलो फागुनी के संग फागुन का हो उमंग, मांदर नंगाड़ा झांझ मिल के बजाइए, मांदर नंगाड़ा झांझ मिल के बजाइए। लाल लाल टेसु फूल, कि लाल लाल टेसु फूल, कान्हा राधा झूला झूल, लाल लाल टेसु फूल, कान्हा राधा झूला झूल, मारे पिचकारी राधा कान्हा रंग जाइए, मारे पिचकारी राधा कान्हा रंग जाइए। आओ गले मिल कर भैर भाव त्याग कर, आओ गले मिल कर भैर भाव त्याग कर, प्रेम रंग घोल कर प्रेम से लगाइए, प्रेम रंग घोल कर प्रेम
प्रेम से लगाइए। आइए आपको मैं दोहा में स्वागत जेल स्वागत में ले जाता हूँ दोहा के माध्यम से। सुनाइए। होली के हुड़दंग, स्वागत। होली के हुड़दंग में खूब जमेगा रंग, क्या बात। होली के हुड़दंग में खूब जमेगा रंग, हर नेता का देखिए अलग अलग है ढंग। क्या बात। होली के हुड़दंग में खूब जमेगा रंग, हर नेता का देखिए अलग अलग है ठंग। और काल नेमी ही आए कि काल नेमी ही आए घर पप्पू के भेष। हाँ अरे काल नेमी ही आए घर पप्पू के भेष, इनको सबक सिखाइए ठौर मिले ना देश। क्या इनको बात। सबक सिखाइए ठौर मिले ना देश। और मन में ईर्षा द्वेष है, मन में ईर्षा द्वेष है, भरा हुआ है क्लेश। मन में ईर्षा द्वेष है, भरा हुआ है क्लेश। और घूम घूम कर दे रहे गली गली उपदेश, घूम घूम कर दे रहे गली गली उपदेश। और पागल सत्ता के लिए नोच रहे हैं बाल, वाह वाह। पागल पागल सत्ता के लिए नोच रहे हैं बाल। अब मिले नहीं तो जानिए रोज बजाते गाल, वाह वाह। मिले नहीं तो जानिए रोज बजाते गाल। और चमचे इनके देखिए, चमचे इनके देखिए तलुआ चाटे रोज, चमचे इनके देखिए तलुआ चाटे रोज। और सुबह शाम सब कर रहे इनके घर में भोज, सुबह शाम सब कर रहे इनके घर में भोज। और बहुत उपद्रव मचा दिया। अब आप समझ जाएंगे कौन है। जी जी बहुत बहुत उपद्रव मचा दिया ये नल टोटी चोर। क्या बात। बहुत उपद्रव बहुत मचा अच्छा दिया इशारा है। जी ये जी। नल टोटी चोर। और पागल के संगत धरे खूब करे यह शोर, पागल के संगत धरे खूब करे यह शोर। और खासत खासत देखिए, हाँ ये भी नाम नहीं लूंगा, आपको समझना है हाँ। कि खासत खासत देखिए सत्ता को भी खोए, हाँ खासत खासत देखिए सत्ता सत्ता को भी खोए। फिर सत्ता न पाएगा बीच झूठ का बोए, क्या बात। फिर सत्ता न पाएगा बीच बीच झूठ का बोए। तो ये होली हुड़दंग है, हाँ ये होली हुड़दंग है, बुरा न मानो कोई। मिलकर खेले रंग तब जानो होली होए, क्या बात। मिलकर वाह खेले रंग वाह। तब जानो होली होए। बहुत बढ़िया। तो एक फागुन गीत में आपको ले चलता स्वागत हूँ, स्वागत फागुन सुनाइए सुनिए। जी। प्रेम रंग में रंगने का यह, हम्म, प्रेम रंग में रंगने का यह फागुन एक बहाना है। हाँ, प्रेम रंग में रंगने का यह फागुन एक बहाना है। और इस फागुन के रंग में रंग जा फिर फागुन में आना है, इस फागुन के रंग में रंग जा फिर फागुन में आना है। और भाग्यवान मानुष तन पाया हिलमिल सबसे रहना है, भाग्यवान मानुष तन पाया हिलमिल सबसे रहना है। ईर्षा द्वेष दहन कर देना ये होली का कहना है, क्या ईर्षा बात। द्वेष दहन कर देना ये होली का कहना है। और क्या होगा किस पल में इसको नहीं किसी ने जाना है। इस फागुन के रंग में रंग जा फिर फागुन में आना है, प्रेम रंग में रंगने का यह फागुन एक बहाना है। और घोल प्रीत का रंग लगाओ, घोल प्रीत का रंग लगाओ तब होली हो जाती है, घोल प्रीत का रंग लगाओ तब होली हो जाती है। और धरा से आसमान तक रंगों से रंग जाती है, वाह वाह। घोल प्रीत के रंग लगाओ तब होली हो जाती है। और धरा से आसमान तक रंगों से रंग जाती है। तो मन में निश्चल प्रेम जगाओ कहता यही जमाना है। इस फागुन के रंग में रंग जा फिर फागुन में आना है। तो अंतिम बंद है, स्वागत अंतिम बंद है। इस फागुन के रंग में रंग जा फिर फागुन में आना है, फिर फागुन में आना है। और अपने आडंबर को भी अब, अपने आडंबर को भी अब होली के संग दहन करें, अपने आडंबर को भी अब होली के संग दहन करें। और तज कर मन के भेदभाव को जीवन में नौरंग भरे, क्या बात। बढ़िया संदेश है। आडंबर को भी अब होली के संग दहन करें। और तज कर मन के भेदभाव को जीवन में नौरंग भरे। और सद्भावों का यह त्योहार है, सद्भावों का यह त्योहार है, सबको गले लगाना है। इस फागुन के रंग में रंग जा फिर फागुन में आना है, क्या बात। वाह वाह वाह। फिर फागुन में आना है, बहुत फागुन के रंग में रंग जा फिर फागुन में आना है। बहुत बढ़िया। ये थे शैलेंद्र गुप्ता जी, धन्यवाद। जो उद्देश्यपूर्ण कविता का पाठ कर रहे थे। क्योंकि सिर्फ मनोरंजन ही न कवि का धर्म होना चाहिए, उसमें उचित उद्देश्य का मर्म भी होना चाहिए। और इन्होंने उद्देश्य बताया होली का कि हमको किस तरह से मिल करके एक हो जाना चाहिए। इश्क अगर एक तरफ हो तो सजा देता है, इश्क अगर दोनों तरफ हो तो मजा देता है। इश्क अगर एक तरफ हो तो सजा देता है, इश्क अगर दोनों तरफ हो तो मजा देता है। अपने माथे की बिंदिया की यह चमक रहने देना, यह सितारा मुझे मंजिल का पता देता है, यह सितारा मुझे मंजिल का पता देता है। ये होली के समय और भी महत्वपूर्ण हो जाता है कि हर
कान्हा चाहता है कि उसकी गोरी के माथे की बिंदिया चमकती रहे और अंधेरी रात में भी मैं अपनी गोरी को उस माथे की बिंदिया की चमक से पहचान लूं, दूर से देख लूं कि यहाँ मेरी गोरी छिपी हुई है। मैंने जैसे पहले कहा कि होली का त्यौहार बड़ा ही विचित्र त्यौहार है, हुल्लड़ भरा त्यौहार है, बड़ा विरोधाभासी त्यौहार है। इस त्यौहार में पत्ते झड़ जाते हैं, नए पत्ते कपोले पौधों में उग जाते हैं, पेड़ों में उग जाते हैं, जो संदेश देते हैं कि आप जीवन में व्यर्थ हो चुकी बातों को किनारे छोड़िए और नए कपोलों से आप लद जाइए, नए विचार लेकर के चले आइए। ये होली का संदेश होता है। होली में हम देखेंगे दूर किसी पेड़ के महुआ के डाल पर पपीहा बैठ जाएगा और पी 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 का राग अलापते रहता है। वो पी पी का राग इसलिए अलापता है कि वो हमें संदेश देता है मानव को कि हे मानव, तू भी मेरी तरह मोहे के रस का पान कर और पी पी कर अपनी मस्ती में झूम। जीवन का जो रसपान है वो तू कर और मस्ती में झूम। और इसी मस्ती में झूमने के लिए हमारे बीच में बैठी हुई है डॉक्टर धनेश्वरी सोनी गुल। मैं उनसे निवेदन करूंगा कि आए और अपना कविता पाठ करें। बहुत बहुत धन्यवाद मॉरिशस, आप बहुत अच्छा संचालन कर रहे हैं और ग्रेट न्यूज चैनल को भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ और होली की सभी को शुभकामनाएं देती हूँ। और होली में हम आगे पाठ करें और जोगिरा सरारा ना करें तो मजे ही नहीं, होली नहीं। तो मैं जोगिरा सरारा के कुछ वर्ण पढ़ती हूँ कि पावन होली है आया देखो लेकर शुभता का रंग, पावन होली है आया देखो शुभता का रंग, डाल रहे हैं नीला पीला गाते मस्त मलंग जोगिरा सरारा। क्या बात है, वाह। सरारा श्याम मनोहर प्यारा मेरा रंग लगा दूंगा, श्याम मनोहर प्यारा मेरा रंग लगा दूंगा, भाग रहे हैं चित्चोर कन्हैया दे दे के ताल जोगिरा सारा जोगिरा सारा। सुंदर सुंदर उसका मुखड़ा चमक रहा है नित भाल, प्रेम दीवानी हूँ राधा सी पर गले नहीं दाल जोगिरा सारा। धरती अंबर प्रेम अनूठी देखे यह संसार, धरती अंबर प्रेम अनूठी देखे यह संसार, और रंग बिरंगे फूल खिले उपवन में खुशियाँ अपरंपार जोगिरा सारा जोगिरा सारा। लाल हरा नीला पीला लेकर दौड़े रंग, लाल हरा नीला पीला लेकर दौड़े रंग, भर कर पिचकारी मार रहे हैं कृष्ण राधिका के संग जोगिरा सारा जोगिरा सारा। कितनी सुंदर होली आई नहीं जाति पाति का भेद, कितनी सुंदर होली आई नहीं जाति पाति का भेद, मिलकर हर्षित खेल रहे हैं नहीं भाव में छेद जोगिरा सारा जोगिरा सारा। और इसके साथ कुछ पंक्तियां देखिएगा। स्वागत सुनाइए। राधिका के बिना कुछ होली का आनंद ही नहीं है, तो मैं कृष्ण राधिका को शामिल करती हूँ कुछ छंद में। मुख देख देख मुस्कात खड़ी लजात चुप के छुपात राधिका गोरी है, मुख देख देख खड़ी लजात चुप के छुपात राधा गोरी है, और ढूंढ रहे हैं जंग सारे रंग धरे हाथ में मिला न वह ब्रिसुबान लदी की छोरी है। अब ढूंढ रहे हैं जग सारे रंग धरे हाथ में मिले न वह वृषभान लली की छोरी है, और उड़ रहे गुलाल उड़े धरा गगन पर दिखे नहीं जो बांधी प्रीत की डोरी है। क्या बात, नाभि में पड़े कसुत बहुत बढ़िया। और नाभि में पड़े कसुत से मन में समाये मिली वृषभानी लली खेल रही कृष्ण संग प्रीत की डोरी है, और खेल रही कृष्ण संग प्रीत की डोरी है। और कुछ पंक्तियां और कहती हूँ कि बांसुरी की राग सुन सुन राधिका, कि बात सुनिएगा आरती जी, कि बांसुरी की राग सुन सुन राधिका शुद्ध बुद्ध भुलाए रही है, और बांसुरी की राग सुन सुन राधिका शुद्ध बुद्ध भुलाए रही है। अब होली के रंग रंगी प्रेम रंग जो चढ़ी तो कृष्ण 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 सुहाए रही है। और कृष्ण कृष्ण नाम जपे तो मन मंदिर में प्रेम की वृंदावन सजाए रही है। और कृष्ण कृष्ण नाम जपे तो मन मंदिर में प्रेम की वृंदावन सजाए रही है। और फूल से भूल गई रीत,
प्रेम विवश तो कृष्ण कृष्ण मम हाय। वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया, कृष्ण कृष्ण बहुत मम बढ़िया हाय। छंद है, बहुत बढ़िया छंद और है। कुछ पंक्तियां कहती हूँ। स्वागत। लाल पीला रंग रंगी मीरा, हाँ, लाल लाल रंग रंगी मीरा, कृष्ण देख देख मंद मंद मुस्काए रहे हैं। और लाल लाल रंग पीला रंगी मीरा, कृष्ण देख देख मंद मंद मुस्काए रहे हैं। और लाल लाल रंग गोल गोल गाल मल, कृष्ण देख इठलाए रहे हैं। वाह वाह, लाल लाल रंग मल गोल गोल गाल, कृष्ण मल देख इठलाए रहे हैं। और भर रंग पिचकारी भर भर मारे तन मन, प्रीत रंग में भिगाए रहे हैं। वाह वाह वाह, और अंग अंग भीगे प्रीत रंग चढ़े, तो कृष्ण हृदय मन में समाये रहे हैं। तो कृष्ण अंग भीगे भीगे रंग, तो कृष्ण रंग में वाह समाये वाह, रहे हैं। बहुत बढ़िया। और जब कृष्णमय हो जाता है ये संसार और जी। होली और गुलाल के हाँ, साथ में, तो हाँ। देखिए क्या होती है, गोपिकाएं क्या स्वागत करती हैं। स्वागत, सुनाइए। रंगों से रंग भरी कटोरी लेके खड़ी है गोरी गोरी, रंग से भरी कटोरी लेके खड़ी है गोरी गोरी, बांधे है प्रीत की डोरी, होली का त्योहार है। और वाह। रंग से भरी कटोरी लेके खड़ी है गोरी गोरी, बांधे है प्रीत की डोरी, होली का त्योहार है। और इठलाती इतरत शरमाती, वो पास बुलाती, और प्रेम धारा में नहलाती, प्यार का फुहार है। वाह वाह, और नैन से नैन लड़ाती, प्रेम धार बहाती, नैन से नैन लड़ाती, प्रेम धार बरसाती, रंग से रंग मिलाती, होली का त्योहार है। और नीला पीला रंग हरा, प्रेम क्या बात। सागर है भरा भरा, होली के रंग उड़े सब, प्यार का गुलाल है। बहुत बढ़िया। भर भर पिचकारी मारे छुप के मुरारी, लाल नीला पीला कारी, राधिका का गाल है। वाह वाह, लाल नीला पीला कारी, राधिका का गाल है। वाह क्या वाह, बात। होली है। बहुत बहुत चलिए, ये झूमकर और मस्ती में धनेश्वरी सोनी ने आप लोगों को होली का लुत्फ दिया, आनंद दिया। और निश्चित रूप से होली का त्यौहार मिलन का त्यौहार होता है। इसमें विरह की भी बात आती है, तो वह भी स्त्री भी अपने विरह की बात को त्याग करके लोगों से मिलती है, खुशी खुशी मिलती है और जीवन का उद्देश्य बताने की कोशिश करती है कि जीवन में सुख दुख तो आते ही रहता है, हम आगे पीछे बढ़ते ही रहते हैं। मैं होली की जो मस्ती होती है उसको मैं बतलाना चाह रहा हूँ 4 पंक्ति से, और उसके बाद मेरे बगल में बैठी हुई है श्रीमती आरती राय जी, उनसे निवेदन करूंगा कि फागुन के आते ही यूं मस्ती छा जाती है, पड़ोसन के गालों में थिरकन और अधरों में थिरकन और गालों में लाली छा जाती है। फागुन के आते ही यूं मस्ती छा जाती है, पड़ोसन के अधरों पे थिरकन और गालों में लाली छा जाती है। मरघट लटका पैर पर स्वप्न सुंदरी सज जाता है, मानो शीतकाल में धरती को सावनी मेघ याद आ जाता है। जो बढ़ता है या फागुन, जो बढ़ता है या फागुन, प्रिय से मिलन की आस बढ़ जाती है। अब तो गांव की हर गोरी हरी भरी बगिया बन जाती है, हर बला बाला को बाहें कसने कसने को करती है। क्या बात है। और जिस दिन भाभी देवर के रंग रंगती है, उसी रात दूर खेत में होली वाह, जलती क्या है, बात उसी है, रात क्या दूर बात खेत है। में होली जलती है। ये होली का उत्सव होता है और इसी उत्सव को आगे बढ़ाने के लिए मैं श्रीमती आरती राय जी को आवाज दे रहा हूँ। सभी श्रोताओं दर्शकों को मेरा प्यार भरा होली का नमस्कार। स्वागत है आरती जी। आज मुझे भी कविता पाठ के लिए यहाँ बुलाया गया है, बहुत बहुत धन्यवाद इस चैनल को। तो मैं आपके समक्ष होली के गीत और थोड़ा सा व्यंग, जैसा कि पूर्व परिचय में मैंने दिखाया, तो व्यंग में सबसे अच्छा रहता है नेता के ऊपर व्यंग। नेताओं का हालचाल, नेताओं का हालचाल तो आप लोग जानते ही हैं। तो मैं 2-4 आपको पहले नेता के ऊपर व्यंग कर देती हूँ होली की मस्ती में। इसे अन्यथा न ले, होली की मस्ती है। जी जी जी। तो मोटे पेट सहित, आजकल मोटे पेट सहित झुकते हैं वो। हाँ, आजकल मोटे पेट सहित झुकते हैं वो, जनता को पटाने हर गली में रुकते हैं वो। रुकते हैं। आम सभा में नेताजी पहली दफा मुस्कुराए। आम सभा में नेताजी पहली दफा मुस्कुराए, पासा फेंक फेंक कर जनता को पटाए। उन्होंने तिकड़मी छक्का लगाया है, उन्होंने तिकड़मी छक्का लगाया है, तभी तो चुनावी टिकट खींच लाया है। चुनाव में चमचा सन का नाम बड़ा,
चुनाव में चमचा सन का नाम बड़ा, चरण रज में नाक रगड़कर आगे कतार में खड़ा। वाह क्या बात। जीत कर चुनाव ये लेते हैं मजा, जीत कर चुनाव ये लेते हैं मजा, बाजार के मुखौटे अब इनके चेहरे पे सजा। वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया व्यंग, करारा व्यंग। तिकड़मों की बेहियाई, खरीद फरोख्त का मंजर, जनता को लगाए चूना और भोके खंजर। क्या बात है। तो जैसे कि शुरुआत में भी सुनाई हूं मैं कि बहुत सीधे थे वो, तो गाय सी सिधाई पल भर में खो गए, कुर्सी मिली तो साड़ हो गए। वाह वाह, बहुत शरीफ है बेचारे। तो नैतिकता का बोझ लिए सर झुकाए चलते हैं, अक्सर नाइट शो में छुप कर निकलते। ये हो गई होली की मस्ती। अब आप लोग के सामने मैं होली का पहले 2-4 मुक्तक सुना करके 2 मुक्तक गीत गाऊंगी। सुनाइए सुनाइए। तन मन रंग दे सबका, तन मन रंग दे सबका, फागुन की खास होली है। तन मन रंग दे सबका, फागुन की खास होली है। गिले शिकवे हुए हल्के, गिले शिकवे हुए हल्के, खेलते संग हम जोली है। क्या बात, वाह। भाईचारे की है धरती यहाँ, रावण नहीं पलते। वाह वाह, भाईचारे की है धरती यहाँ, रावण नहीं पलते। क्या बात है, बहुत सुंदर। अवध से राम आए हैं, सजा दो आज रंगोली। वाह वाह, अवध से राम आए हैं, सजा दो आज रंगोली। दूसरा मुक्तक आपके सामने पेश है। सुनाइए। होली मिलन पे दिल से दिल तो मिल रहे हैं आज, होली मिलन पे दिल से दिल तो मिल रहे हैं आज, सद्भावना के पुष्प भी तो खिल रहे हैं आज, सद्भावना के पुष्प भी तो खिल रहे हैं आज। सुर्ख रंगों की ये अदा कुछ बोलती सी है, सुर्ख रंगों की ये अदा कुछ बोलती सी है, सब गांठे मन के खोल के गले मिल जाओ आज, सब गांठे मन के खोल के गले मिल जाओ आज, होली मिलन पे दिल से दिल तो मिल रहे हैं आज। अगला मुक्तक। स्वागत। रंगों की घटा छा गई है, उड़ चला गुलाल। चारों तरफ आप देख रहे होंगे रंग बरस रहा है। तो रंगों की घटा छा गई है, उड़ चला गुलाल, चूमे जो आसमां तो धरा हो गई है लाल, चूमे जो आसमां तो धरा हो गई है लाल। मजहब के झगड़े छोड़ो, नफरत को मिटाओ, मजहब के झगड़े छोड़ो, नफरत को मिटाओ, देश ही ते तुम जियो बिन किए बवाल, देश ही बहुत बढ़िया ते मैसेज तुम है, जियो अच्छा संदेश बिन किए ये बवाल। तो अब मैं आपके सामने एक छोटा सा गीत प्रस्तुत करती हूँ। स्वागत, सुनाइए। होली का करके बहाना, वाह वाह वाह, होली का करके बहाना, देखो दिल ना लगाना, होली का करके बहाना, देखो दिल ना लगाना, राधा ने मारी ये ताना,
जिसे सुनता न कान्हा, राधा ने मारी ये ताना, जिसे सुनता न कान्हा। धरे पिचकारी संग राधा इतराई, धरे पिचकारी संग राधा इतराई। मदमस्ते कान्हा ने बंसी फिर बजाई, मदमस्ते कान्हा ने बंसी फिर बजाई। मिले नैनों से, मिले नैनों से नैन को तराना, मिले नैनों से नैन का तराना। कान्हा हो गया दीवाना, होली का करके बहाना। देखो दिल ना लगाना, राधा ने मारी ये ताना, जिसे सुनता न कान्हा। कोयल की कूक सी राधा के गीत हैं, कोयल की कूक सी राधा के गीत हैं। भौरों सी गुंजार दे कान्हा की प्रीत है। कान्हा इशारा करता है, सरसों के पीले खेत में आ जाना। वाह वाह वाह, क्या बात है। ना ना, राधा कहती ना ना, क्या कहेगा जमाना, सरसों के पीले खेत में आ जाना। ना ना, क्या कहेगा जमाना, होली का करके बहाना। देखो दिल ना लगाना, राधा ने मारी ये ताना, जिसे सुनता न कान्हा। सामने जो आ गए राधा के सवरिया, सामने जो आ गए राधा के सवरिया। टेसू सी लाल हुई राधा गुजरिया, टेसू सी लाल हुई राधा गुजरिया। बहुत अच्छी उपमा है, बहुत बढ़िया। अब ना चले कोई बहाना, राधा ढूंढे ठिकाना। अब ना चले कोई बहाना, राधा ढूंढे ठिकाना। होली का करके बहाना, देखो दिल ना लगाना। ये थी आरती राय जी, जो कुछ व्यंग के शुरुआत में आपको छोटी छोटी रचनाएं सुनाई। और निश्चित रूप से होली एक ऐसा अवसर होता है जिसके माध्यम से हम अपने नेताओं को, अपने आदर्शों को हम सुधारने की कोशिश करते हैं। अगर नेता कोई बिगड़ रहा है तो हम उसको इन्हीं चुटकीली बातों से रास्ते पर लाने का प्रयास करते हैं। और इन्होंने पहले 3-4 छोटी छोटी व्यंग रचनाओं के माध्यम से अपने दिल की पीड़ा बताई। वास्तव में भारत की राजनीति को आपके सामने रखने की कोशिश की। मैं एक व्यंग की छोटी सी रचना पढ़ने के बाद मैं शैलेंद्र गुप्ता जी से निवेदन करूंगा कि एक व्यंग की रचना वो पढ़ाएंगे कि देखिए व्यंग होता क्या है। जो हम देखते हैं आसपास उसी को हम कलमों के माध्यम से उतारते हैं। आम पब्लिक, आम जन उन अखबारों में पढ़े हुए समाचारों को पढ़ने के बाद थोड़ा सा आक्रोशित होता है और भूल जाता है। लेकिन जो कवि साहित्यकार होता है वह उन रचनाओं को, अखबार के समाचारों को, टीवी में देखे गए समाचारों को मस्तिष्क में मथता है और फिर जाकर के कई दिनों के बाद, कभी कभी कई सालों के बाद 4 पंक्तियां लिखता है जो आपके दिल की बात होती है। इसलिए आप मुस्कुरा करके ताली बजाने के लिए बाध्य हो जाते हैं। कि विधायक को काटने वाले कुत्ते से मैंने डपट कर पूछा, क्यों अपनी जाति को बदनाम करते हो। विधायक को काटने वाले कुत्ते से मैंने डपट कर पूछा कि क्यों अपनी जाति को बदनाम करते हो, अपने मालिक के ही मालिक को काट लेते हो। कुत्ता दुम हिलाता पास आया और बोला, मालिक आपने हुल्लड़ वाली वह कविता नहीं सुनी है। मालिक आपने वह हुल्लड़ वाली कविता नहीं सुनी है कि एक मोहल्ले में एक ही रहेगा। इसलिए मैं विधायक तो दूर, प्रत्याशी को भी काट कर मोहल्ले से दूर भगाता हूँ, वरना अपने मोहल्ले का सत्यानाश हो जाएगा। आप ही बतलाएं
कि एक मोहल्ले में 2 निम्न कोटि के मांसाहारियों का निर्वाह कैसे हो पाएगा? वाह वाह क्या बात आप ही बतलाएं कि एक मोहल्ले में 2 निम्न कोटि के मांसाहारियों का निर्वाह कैसे हो पाएगा। फिर कुत्ता दुम हिलाता पासा और बोला, मेरे आका मेरे साई, मेरे समझ में एक बात नहीं आई। मेरे आका मेरे साई, मेरे समझ में एक बात नहीं आई। हमारी जाति में सदैव सेवक ही मालिक के आगे पीछे दुम हिलाता है, पर आप किस तरह के लोकतंत्र को पाल रहे हो? अरे खुद मालिक हो, अरे खुद मालिक हो, पर विधायक के आगे पीछे दुम हिला रहे हो, पर विधायक के आगे पीछे दुम हिला रहे हो। ये व्यंग्य की बात होती है और मैं इसी व्यंग्य की बात को आगे बढ़ाने के लिए शैलेंद्र गुप्ता जी को आवाज दे रहा हूँ। धन्यवाद मौर्य जी, पुनः मौका दिए। मैं कुंडलियों के माध्यम से स्वागत। छोटा छोटा व्यंग पढ़ता जी हूँ। जी जी, पहले कान्हा जी को एक व्यंग की रचना समर्पित समर्पित करिए। जी जी। मेरे कान्हा श्याम को, मेरे कान्हा श्याम को कौन लगाए रंग, इस फागुन के रंग में कान्हा जाए रंग। हाँ, इस फागुन के रंग में कान्हा जाए रंग, इस फागुन के रंग में कान्हा जाए रंग, साथ में राधा गोरी। इस फागुन के रंग में, इस फागुन के रंग में कान्हा रंग, इस फागुन के रंग में कान्हा रंग जाए। यहाँ थोड़ा से सुनाइए सुनाइए। मेरे कान्हा श्याम को कौन लगाए रंग, इस फागुन के रंग में कान्हा जाए रंग, कान्हा जाए रंग, साथ में राधा गोरी। सद्भावों का रंग बिरज में खेले होरी, सद्भावों का रंग बिरज में खेले होरी। कहते काका सैल करो मत कोई बहाना, कहते काका सैल करो मत कोई बहाना, मन के अंदर झांक दिखेंगे मेरे कान्हा, मन के अंदर झांक दिखेंगे मेरे कान्हा। अब आइए नेताओं के ऊपर कुछ स्वागत स्वागत। होली में हुड़दंग है, होली में हुड़दंग है नेताजी के संग, हर नेता का जानिए अलग अलग है रंग। होली में हुड़दंग है नेताजी के संग, हर नेता का जानिए अलग अलग है ढंग, अलग अलग है ढंग, ढूंढते कुर्सी नेता, अलग अलग है ढंग, ढूंढते कुर्सी नेता। दोनों हाथ पसार जानिए सबसे लेता, दोनों हाथ पसार जानिए सबसे लेता। कहते काका सैल लगे फिर सुंदर बोली, जब नेता को मिल जाता है दोनों हाथ में, तब उनकी आवाज, उनकी बोली सुंदर मीठी हो जाती है, बदल जाती है। तब कहना पड़ता है कि कहते काका सैल लगे फिर सुंदर बोली, रंगों का त्योहार मनाते हंसकर होली, रंगों का त्योहार मनाते हंसकर होली। आइए एक काका काकी के ऊपर पढ़ता हूँ कि फागुन रंग गुलाल है काका का काकी जी के हाथ, फागुन रंग गुलाल है काकी जी के हाथ, काकी भी मदमस्त है खेले दोनों साथ, काकी भी मदमस्त है खेले दोनों साथ, खेले दोनों साथ आज तो काका काकी, खेले दोनों साथ आज तो काका काकी। पूरा करो हिसाब रहे मत कोई बाकी, पूरा करो हिसाब रहे मत कोई बाकी। कहते काका सैल लगा मलमल कर साबुन, कहते काका सैल लगा मलमल कर साबुन। कच्चा नहीं है रंग जान लो है यह फागुन, कच्चा नहीं है रंग जान लो है यह फागुन। अब नेता को वाणी उनकी कैसी होती है और सुनिए कि नेता की वाणी लगे सबको मीठी यार, नेता की वाणी लगे सबको मीठी यार। अंदर में कटुता भरे बाहर छलके प्यार, अंदर में कटुता भरे बाहर छलके प्यार, बाहर चल के प्यार। गौर से सुनो कहानी, नेता करते यार खूब अपनी मनमानी। कहते काका सैल प्यार जो सबको देता, बोल सके जो झूठ वही कहलाता नेता, क्या बात, बोल सके जो झूठ वही कहलाता नेता। अब कलयुग में अब जानिए मंत्री ही भगवान, कलयुग में जानिए मंत्री ही भगवान। मांग रहे हैं यूरिया देखो आज किसान, मांग रहे हैं यूरिया देखो आज किसान। देखो आज किसान भाग है इनका खोटा,
दिया वोट जिस हाथ उसी से माथा ठोका, दिया वोट जिस हाथ उसी से माथा ठोका। कहे सहल कविराज मिलेगा सुखमय सतयुग, कहे सहल कविराज मिलेगा सुख सतयुग में। पाप बढ़ता है जानिए इस कलयुग में, पाप बढ़ता जानिए है इस कलयुग में। तो नेताजी से पूछिए रहते हैं क्यों मौन, नेताजी से पूछिए रहते हैं क्यों मौन। इनके माया जाल में फंसा नहीं है कौन, फंसा नहीं है कौन हमें कोई बतलाओ। चमचों से भी कह दो जरा हमें समझाओ। कहे सहल कविराय मुफ्त में सब कुछ देता, कहलाता है यार वही फिर सच्चा नेता। कहलाता है यार वही फिर बहुत बढ़िया नेता, कहलाता है यार। ये थे शैलेंद्र गुप्ता जी, नेताओं को बखान कर रहे थे, उनकी पूरी बात बतला रहे थे कि नेता होते क्या है, कैसे होता है, क्या होती है, सारी बातें। और 4-5 पंक्तियां मैं पढ़ता हूं समापन, इस दौर के समापन पे, कि बहुत सारी बातें हुई नेताओं में। हम भारतीय राजनीति को अच्छे से जानते हैं, मुझे ज़्यादा इसको बतलाने की आवश्यकता नहीं है। जैसे मैं काव्य पाठ करूंगा आप समझते जाएंगे कि मेरा इशारा किस तरफ है। मैं किसी पार्टी का नहीं हूँ, कवि साहित्यकार किसी पार्टी का नहीं होता। वह जो देखता है उसे ही लिखने की कोशिश करता है, और उसी बात को मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ। और फिर से गुजारिश कर दूं कि इसे अन्यथा ना ले कि कोई कवि साहित्यकार किसी पार्टी का नहीं होता। वह फिर हमें बरगलाएंगे, कौवा कान ले गया कहकर हमें भड़काएंगे। क्या बात, वह फिर हमें बरगलाएंगे, कौवा कान ले गया कहकर भड़काएंगे। हम कान नहीं देखेंगे, कौवा के पीछे ही दौड़ लगाएंगे। वह फिर हमें बरगलाएंगे, कौवा कान ले गया कहकर भड़काएंगे। हम कान नहीं देखेंगे, कौवा के पीछे दौड़ लगाएंगे। उनके द्वारा उड़ाया गया कौवा, पिछले बार उन्होंने भ्रष्टाचार का कौवा उड़ाया था। क्या बात है, पिछले बार उन्होंने भ्रष्टाचार का कौवा उड़ाया था, इस बार वंदे मातरम का उड़ाएंगे। क्या बात, वह फिर हमें बरगलाएंगे, कौवा कान ले गए कहकर भड़काएंगे। हम कान नहीं देखेंगे, कौवा के पीछे ही दौड़ लगाएंगे। पिछली बार उन्होंने कौवा भ्रष्टाचार का उड़ाया था, इस बार वंदे मातरम का उड़ाएंगे। हम कान नहीं देखेंगे, कौवा के पीछे ही दौड़ लगाएंगे। उनके द्वारा उड़ाया गया कौवा आकाश में कुछ दूर उड़ लुप्त हो जाएगा, पर तब तक इनका मकसद पूरा हो जाएगा। उनके द्वारा उड़ाया गया कौवा आकाश में कुछ दूर उड़ लुप्त हो जाएगा, पर तब तक इनका मकसद पूरा हो जाएगा। हम अपने इष्ट राम को लुटाकर घर बुद्धू की तरह आएंगे, और ये राम के नाम पर दिल्ली में जश्न। क्या बात है, बहुत ये राम के नाम पर दिल्ली में जश्न मनाएंगे। अरे इनका राम सेतु से नहीं दिल्ली से जुड़ता है, और इनका मन दिल्ली की कुर्सी से जुड़ता है। वाह, क्या बात है, क्या बात। दिन भर जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। दिन भर शैलेंद्र जी जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। और शाम को चाहिए इन सभी को 250 ग्राम। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। इसलिए सावधान हो जाइए। इस बार जब ये आपके सामने आए तो अपने रोटी में ही राम और हृदय में ही मंदिर तलाशिए, हृदय में मंदिर तलाशिए। तो ये थे कुछ खास मेहमान जो होली के पर्व पर हमारे साथ जुड़े हुए थे। इन सभी का बेहद शुक्रिया और धन्यवाद। फिर अगली बार एक खास शो के दौरान हम सभी जुड़ेंगे, एक बार और मुलाकात होगी आपसे। तब तक के लिए मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।